कट गई है, देखो कट गई, आधी आधी कट गई। अहमदाबाद तो जब आए तो कुछ नया ही देखा। साफ में चल जाएगा। थोड़ी थोड़ी कटनी है, थोड़ी थोड़ी। भैया रिक्शा करनी है। आपस में टच भी नहीं हो रही है एक दूसरी से, आपस में कोई जुड़े एक दूसरे टच नहीं हो रही है। वो उठा, देखो वो उठा भगवान, ये वो उठा, सब पेड़ों में लगी। ये तो कट होगा, ये चीज़ आगे रह गई है। बहुत खूबसूरत। अरे बाप रे, क्या बात है यार। सो ब्यूटीफुल। अरे ये तो बहुत ज़्यादा है। ओह